चाइना कहता है कि इन पहाड़ियों पर लड़ नहीं सकते क्योंकि लद्दाख ऊंचा है, वहाँ पे हवाई जहाज भी जाती है तो उसका पावर काम नहीं करता ऑक्सीजन की वजह से, हेलीकॉप्टर नहीं काम कर पाते, ऐसा आर्मी वहाँ पे नहीं डिप्लॉय हो पाती है। जिन पर्वतों की ऊंचाई पर चीन की सेना के दम फूलने लगते हैं ना, उसी ऊंचाई पर कुमायूं रेजिमेंट वालों को परवरिश करके बड़ा किया जाता है। उत्तराखंड वाले लोग जो होते हैं कुमायूं गढ़वाल ये वाले, यहाँ तो इतनी ऊंचाई पे ये लोग खेलने चल जाता है उसका वहाँ правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степь многоярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Когда тебе пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лик, поцелуй на шее. Капитан Бар, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степь многоярд. Мог тебя взять, но ты